हाँ अब बोल। आज़ादी सन 1947 में हुई थी। उसके बाद क्या हुआ था, क्यों हुआ, किस लिए हुआ ही कि मैं जो प्रोजेक्ट भेज रहा हूँ, चाहे बाबा हो, चाहे गोविंद डोटासरा हो, कोई भी हो, लेकिन इस गिरने को वो नहीं जानता है। अरे गिरने क्या चीज़ है, गिरने एक गांव है, छोटा सा गांव है, लेकिन एक पंचायत का गांव है, पंचायत है गिरने बड़ा। और उसको ही देखना पड़ेगा कि कल क्यों आया था वो बाबा, क्यों आया था, क्यों आया था, और वो गिरने को नहीं जानता। और चुनाव के टाइम आई तब वो 4 रोड आसंग के गया था कि 4 रोड बनाएंगे हम 4 रोड बनाएंगे। आज वो बोल रहा है कि मेरे को पता नहीं है कि गिरना कहाँ है। अरे वो बोल रहा है कि गिरना कहाँ है मेरे को पता नहीं है, तो बाबा दोबारा आ सकता है क्या? थोड़ी अरे मेरे परिवार की जैसी गड़बड़ हुई वैसी उसकी होगी। मेरिया परिवार की जो गड़बड़ हुई वैसी उस ही इनकी गड़बड़ होगी। बीजेपी वाले क्या करते हैं, आपको क्या दिया, पेड़ को लाभ और दियो दूसरा पर क्या ही, ताकि जो चीज मैं बोल रहा हूँ वो 101% ही सही बोल रहा हूँ। अगर है यहाँ तो कुछ